अस्सलामुअलैकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रुखसाना नूर। आज की चंद अच्छी बातें हमारे रवैये हमारी कामयाबी का पता देते हैं। ज़रूरत पूरी हो सकती है मगर हवस नहीं। नए दोस्त ज़रूर बनाइए मगर पुरानों की भी कदर कीजिए, क्योंकि ये चांदी हैं और वो सोना। अगर अमन चाहते हैं तो जंग के लिए तैयार रहो। कारोबार साइकिल चलाने के मुतरादिफ है, या तो आप इसे चलाते हो या गिर जाते हो। हल्की स्याही से लिखी हुई तहरीर भी बेहतरीन याद